नमस्कार दोस्त, मैं डॉक्टर अखिलेश तिवारी। जैसा कि हम सब जानते हैं 21 जून इंटरनेशनल योगा डे है, लेकिन हर साल की भांति इस साल हम लोग योगा अभ्यास एक साथ जमा होकर नहीं कर पाएंगे। तो ज़्यादा अच्छा है, नहीं करें तो ज़्यादा अच्छा है, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें। तो इस संदर्भ में मैंने शुरू किया है एक यौगिक कुछ क्रियाएं, कुछ आसना, कुछ प्राणायाम एवरीडे कुछ नए नए बताऊंगा, ताकि आप योगा डे के दिन, इंटरनेशनल योगा डे के दिन घर पे ही योगा अभ्यास कर सकें। आज रिसेंटली कुछ अनुभव मैं शेयर करना चाहता हूँ। रिसेंटली 1 मंथ बिफोर क्या हुआ कि एक मेरे दोस्त हैं बहुत करीब, उनकी वाइफ का फ़ोन आया और उन्होंने बोला कि मैं रात रात भर सो नहीं पाता हूँ, क्या करूँ समझ में नहीं आता है। मैं तो समझ नहीं पाया कि क्या क्यों हुआ। मैंने पूछा क्या हुआ भाई, बात क्या है कि रात रात भर सो नहीं पाते हैं। तो आपके दोस्त तो रात भर सोते हैं लेकिन मैं नहीं सो पाता हूँ। पूछा कि बात क्या है, बताइए क्या है। तो उन्होंने बोला कि स्नोरिंग के कारण बहुत खर्राटे मारते हैं। तो सही बात है, मुझे भी बचपन में पापा मेरे खर्राटे मारते हैं। तो बचपन में क्या होता था कि जब पापा के साथ जब मैं सोता था तो पहले अगर पापा सो गए तो मुश्किल है, मुझे भी नींद नहीं आती थी, लेफ़्ट राइट करते रहते या पापा को कभी भी टच कर दे, ताकि जब उनकी नींद खुल जाती थी तो खर्राटा बंद होता था, तो फिर मैं सो जाता था। तो सही बात है दोस्त, जो खर्राटे लेते हैं, जो स्नोरिंग करते हैं, उनको तो पता नहीं होता है शोरगुल, लेकिन बगल वाले को तो डेफिनेटली नींद हराम हो जाता है। तो आइए इसी संदर्भ में मैं एक ऐसे योगा अभ्यास आपको बताऊंगा, एक यौगिक क्रिया बताऊंगा जिसके करने से स्नोरिंग ख़त्म हो जाता है। स्नोरिंग ही सिर्फ ख़त्म नहीं होता है, साथ में और भी सारी बीमारियां हैं, जैसे साइनसाइटिस है, राइनाइटिस की प्रॉब्लम होती है, वो ख़त्म हो जाता है। तो इस संदर्भ में हम 2 चीज़ बताएंगे। एक तो यौगिक क्रिया के बारे में बताएंगे जिसका अभ्यास करेंगे तो स्नोरिंग ख़त्म हो जाएगा। दूसरा कुछ हर्ब्स बताएंगे जो आपको लेना है, और साथ में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसको नहीं लेना है। तो आइए सबसे पहले तो हम जान लें कि स्नोरिंग क्या होता है। दोस्तों, स्नोरिंग में क्या होता है कि पार्शली हम नाक से सांस ले पाते हैं, वैसे में क्या होता है कि हमारा मुंह जो है फूल जाता है और मुंह से हम सांस लेते हैं। तो मुंह से जब सांस लेते हैं तो ये आवाज़ आता है, और ये आवाज़ आने का कारण, अच्छा अब हम ये जानेंगे कि स्नोरिंग का कारण क्या होता है, किस कारण से स्नोरिंग होता है। तो इसका दो लेवल पे हम लोग ये जान सकते हैं कि एनाटॉमिकली और फिजियोलॉजिकली कारण हो सकता है। फिजियोलॉजिकली कारण में क्या होता है कि कभी कभी नसल कंजेशन हो जाता है। नसल कंजेशन में होता है अगर सर्दी है आपको और कोई आपने एंटीबायोटिक वगैरह ले ली है, कुछ ऐसी दवा ले ली है, कुछ थर्मोजेनिक नेचर की कुछ हर्ब्स ही ले लिए हैं, तो आपका जो बलगम है वो ड्राई हो जाता है, जिसके कारण आप नाक से प्रॉपरली सांस नहीं ले पाते हैं। तो ऐसे कंडीशन में होता है। तो लेकिन ये बहुत शॉर्ट पीरियड के लिए होता है, ये तो फिर ठीक हो जाता है। दूसरा होता है कि जो हमारा प्लेट है ना, ये तालू जिसको बोलते हैं, ये तालू जो है सॉफ्टनेस अगर ज़्यादा हो गई है तो उसके जो स्किन है लूज हो जाता है, तो उसके कारण भी जो है आपको आवाज़ आएगा। जब मुंह से हम सांस लेंगे तो उसमें भी साउंड होती है। तीसरा होता है अल्कोहल, जो कंजम्पशन करते हैं, जो अल्कोहल लेते हैं, उनको भी देखा गया है कि ये बीमारी ज़्यादा होती है। तीसरा तो और ज़्यादा केस इन्हीं लोग को देखा गया है जो मोटापे होते हैं, जिनमें ओबीस होती है, जो मोटापे जिनको होता है उनमें ये बीमारी ज़्यादा देखा गया है। चौथा कारण होता है जिसको हम एनाटॉमिकली बोल सकते हैं कि नसल सेप्टम जो है डिविएशन। नसल सेप्टम जो नाक है ना हमारा, ये नाक का जो बीच का दीवार है, ये दोनों राइट नोस्ट्रियल और लेफ्ट नोस्ट्रियल, इसके बीच में जो है उसको सेप्टम बोलते हैं। तो इसको डिविएशन हो जाता है, मतलब ये कभी टेढ़ा हो गया या कुछ ऐसा, अगर बाई बर्थ भी होता है किसी को या कहीं चोट लगी है जिसके कारण हो गया है, तो वो भी खर्राटे लेते हैं। तो आइए दोस्तों, हम बिना समय गवाए कुछ हम आपको बताते हैं वो योगा अभ्यास, योगिक क्रिया। इसको भस्त्रिका बोलते हैं। भस्त्रिका कॉमन है, ये प्राणायाम भी होता है और क्रिया में भी डाला जाता है। प्राणायाम और क्रिया में अंतर क्या है वो हम जान लेते हैं। प्राणायाम का मतलब हुआ क्या कि ब्रीथ कंट्रोल, मतलब श्वास की गति को रेगुलेट करना और कंट्रोल करने के लिए जो एक्टिविटीज़ किया जाता है,
योगा के माध्यम से वो प्राणायाम के अंतर्गत आता है। और क्रिया मतलब हो गया क्लीनिंजिंग प्रोसेस। तो क्लीनिंजिंग प्रोसेस में होता क्या है कि उसको जो है सफाई करना। तो सफाई करने ये योगाभ्यास करके वो व्यक्ति ने, जिसको ये प्रॉब्लम था, विद इन 15 डेज़ में उन्होंने अपना स्नोरिंग का प्रॉब्लम, खराटे का प्रॉब्लम ख़त्म कर लिया। आप भी ऐसा कर सकते हैं अगर किसी को है, या किसी को है तो आप सुझाव दीजिए कि वो करे। बहुत ही आसान है, या सिंपल है। आइए तो हम करते हैं। ये देखिए, आपको दोनों हाथ को ऊपर करेंगे, रेज बोथ हैंड, और ये पूरा टाइट रखेंगे। हाँ, बोथ हैंड शुड बी स्ट्रेट रहेगा। उसके बाद हमको करना क्या है कि फर्स्ट एक्सेल करना है। जैसे एक्सेल फर्स्ट, देन इनहेल। आप ऐसा मत करिएगा, डेट इज़ रॉन्ग, ये गलत हो जाएगा। सांस को पहले हमको एक्सेल करना है, तब सांस को अंदर लेना है। होता क्या है कि जैसे अगर आप सांस इनहेल करते हैं और फिर एक्सेल करते हैं तो आपकी बॉडी में कार्बन डाइऑक्साइड का कंसंट्रेशन बढ़ जाएगा। तो आप करने के बाद फैटिगी फील करेंगे, मतलब हमारे शरीर में पॉइजन बढ़ता है। तो इसलिए हम क्या करेंगे कि योगाभ्यास जब करते हैं तो पहले सांस को ऐसे देख लीजिए, सांस को बाहर छोड़ा, सांस को अंदर लिया, और सामने की ओर आपको देखना है। गर्दन सीधी होनी चाहिए और आप वज्रासन में बैठ जाए। और ये स्लोली धीरे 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 आपको रफ्तार बढ़ाना है, और जितना आपकी कैपेसिटी है उसके अनुसार आप फास्ट करते जाइए। फिर धीरे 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 स्लो करना है। आप शुरू में 30 टाइम्स 35 टाइम्स करिए, फिर धीरे धीरे उसको जो है बढ़ाते जाइए, 40 टाइम्स 45 ऐसे टाइम को बढ़ाते जाइए। तो ये आपको अभ्यास करना है। दोस्तों, मैं ये बताना चाहता हूँ कि ये कुछ लोगों को नहीं भी करना है। कैसे लोग नहीं करेंगे वो जान लीजिए। जैसे हाइपर टेंशन वाले लोग हैं, जिनको बीपी बढ़ी रहती है हमेशा, उनको ये अभ्यास बिल्कुल रिस्ट्रिक्टेड है। या करेंगे तो योग गुरु के संपर्क में साथ में रहकर करना है। दूसरा है, जिनको अगर हार्ट की कोई प्रॉब्लम हो, बाईपास हुआ हो, या अदर कोई भी हार्ट की प्रॉब्लम है, तो उनको ये बिल्कुल नहीं करना है। अगर करेंगे भी तो बहुत स्लो मोशन में करने हैं, फास्ट नहीं करना है। थर्ड है, जिसको हाइपर एसिडिटी की प्रॉब्लम होती है, उनको भी ये योगाभ्यास नहीं करना है। और करना भी है तो बहुत स्लो मोशन में करेंगे। लेकिन जो हेल्दी आदमी है वो जितना फास्ट करेंगे उतना फ़ायदा होगा। हाँ, एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि इस अभ्यास को करने से थायराइड में भी बहुत फ़ायदा होता है। जिसको थायराइड का प्रॉब्लम है, चाहे वो हाइपरथायराइडिज्म हो या हाइपोथायराइडिज्म हो, दोनों कंडीशन में ये बहुत ही फ़ायदा करता है। साथ में हमारे लंग्स की कैपेसिटी भी बढ़ाता है। जैसे जब हम सांस लेते हैं, अंदर इनहेल और एक्सेल करते हैं, तो सांस जो जाता है और एल्वलीज होता है, जिसको वायुकोश बोलते हैं, ये लंग्स में, वहाँ पर जो है गैस का एक्सचेंज होता है, डिफ्यूजन होता है। तो वो अगर आप करते हैं तो हमारे बहुत सारे जो एल्वलीज है, जो वायुकोश है, वो इनएक्टिव हो जाता है, वो वर्किंग में नहीं होता है, सांस की गति सही नहीं लेने से कारण। और जब आप ये अभ्यास करते हैं तो वो एक्टिव हो जाते हैं। चलिए, अब नेक्स्ट पॉइंट, ये अभ्यास तो आपको करना ही है, साथ में कुछ हर्ब्स लेना है। जैसे आपको टर्मेरिक जो होता है, मेन इंग्रेडिएंट है उसमें करक्यूमिन होता है, और करक्यूमिन जो है बहुत ही फ़ायदा करता है। उसकी नेचर जो है एस्टिपेटिक नेचर का होने के कारण आपके प्लेट जो है लूज हो गया है, प्लेट का जो है मसल सॉफ्ट हो गया है, तो वो उसको सही करेगा। अगर कंजेशन है तो उसको भी दूर करता है, और देखा गया है कि इसमें बहुत ही फ़ायदा करता है। तो आपको साइनसाइटिस का प्रॉब्लम हो, राइनाइटिस का प्रॉब्लम हो, या स्नोरिंग का प्रॉब्लम हो, तीनों के लिए एक ही योगाभ्यास और एक ही चीज़ करना है। दूसरा, कुछ चीज़ को आप नहीं करना है। क्या नहीं करना है दोस्तों? तो आपको जब सोते हैं स्नोरिंग वाले, तो उनको पिल्लो न यूज करें तो ज़्यादा अच्छा है। आप ऐसा करके देखेंगे, जब पिल्लो आप यूज करते हैं तो आपके जो ये गर्दन के साथ जो है ये दबता है, और ये स्नोरिंग की संभावना ज़्यादा होती है। तो पिल्लो यूज मत करिए। और वो लोग जो स्नोरिंग करते हैं उनको नमक तो जब कम से कम कर दीजिए, एक्स्ट्रा नमक तो बिल्कुल ना खाइए। सैलेड वगैरह लेते हैं तो उसमें नमक ना खाइए। तो इतना कुछ करने से इतनी बड़ी बीमारियां
दूर हो जाती है और दूसरे को बीमारी आपकी दूर होती है, छोड़िए दूसरा आपसे खुश हो जाता है। क्यों नहीं कर सकते हैं आप? करेंगे ना? दोस्तों एक बात मैं बताना चाहता हूँ कि स्वस्थ रखने के लिए हम खुद स्वस्थ रहें, इसके लिए ना पैसे की ज़रूरत होती है और ना समय की ज़रूरत है, सिर्फ़ और सिर्फ अवेयरनेस की। और ये बात भी दिमाग से निकाल दीजिए कि हम महंगी दवा खाकर ही बीमारियों से क्योर हो सकते हैं। ऐसा नहीं है। हमारे ऐसे ऐसे हर्ब्स हैं जो बहुत सारे क्रोनिक डिजीज़ को भी ख़त्म कर देता है। तो आइए इस एपिसोड में आज के लिए इतना ही। नमस्कार, जय हिंद।